हेलो फ्रेंड, मैं हूँ अपनी दुकान से। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब और इसी के साथ साथ बेल आइकन घंटी जरूर दबाएं ताकि कोई भी दावा आपके जानने के लिए हमारे आपको तत्काल ये जानकारी मिले। तो दोस्तों, यह हम बात करते हैं आज बैद्यनाथ का कासामृत हर्बल कफ सिरप की। तो दोस्तों, यह बहुत ही पुरानी और कठिन खांसी में काम आता है, जो पुराने से पुराने और कठिन से कठिन खांसी, हांफनी और दमा से राहत दिलाता है और खराश से युक्त सूखी खांसी में जमे कफ को गलाकर निकालता है और श्वास प्रणाली संस्थान के दोष दुर्रोग को आराम पहुंचाता है। तो दोस्तों, यह मुख्य द्रव इसमें मिला हुआ है। दोस्तों, इसके बारे में हम बताने जा रहे हैं। तो इसमें वासव, कट्टकारी, तुलसी, पंचांग, बच, अपारमार्थ, पीपल, मुलहइटी, सुमिला आदि श्वास कामनाशक और फेफड़ों को बल देने वाला सर्वोत्तम और परीक्षित जड़ी बूटियों के सम्मिलित से यह औषधि मधुर पेय के रूप में बनाई गई है, जो इसमें मिश्रित सभी पदार्थ मादकता से रहित है और गुणधर्म यह एक शुद्ध हर्बल कफ सिरप है। यह अल्कोहल रहित है तथा इसके सेवन से अन्य कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। यह खांसी के लिए अत्यंत प्रभावशाली है। यह फेफड़ों को बल देता है तथा श्वास प्रणाली पर इसका हितकर प्रभाव होता है, जिससे गले की खुश्की और सर्दी कम होती है। यह कफ को ढीला कर आसानी से बाहर निकलता है। सोने के समय इसके पहले सेवन करने से रात में सांस न फूलना, खांसी न आना, इसके सेवन से पुरानी खांसी, एलर्जी जैसे एक्जिमा सब सही हो जाते हैं और कफ ढीला कर बाहर निकाल लेता है। यह बहुत आसानी से किसी भी मेडिकल पे मिल जाता है और इसको छोटे बच्चे 1 चम्मच दिन में 3 बार पीना है और बड़ों को 1-1 ढक्कन सुबह दोपहर शाम 3 टाइम पीना है। और इसका 100 ml का MRP 76 रुपया है। इसको पीने से कोई साइड इफेक्ट नहीं है।